हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बताऊंगा कि कीबोर्ड में जो बटन्स प्रॉब्लम होते हैं वो कैसे ठीक करें। जो कोई कोई बटन्स काम नहीं करते हैं, ये देखिए फ्रेंड्स, डस्ट के कारण ये काम नहीं करते हैं, कार्बन जम जाते हैं। तो इसके लिए सिंपल से ये स्प्रे चाहिए होता है। देखिए ये वाला स्प्रे है, देखिए गौर से। मतलब जो मोबाइल पीसीबी क्लीनिंग हो, मतलब पीसीबी जो बोर्ड साफ करता हो मोबाइल के, और भी काफ़ी चीज़ें। तो बस सिंपल से ये स्प्रे इसमें डाल देना है। देखिए इस, और सिंपल से एक ड्रॉच चाहिए, ड्रॉच से आप सुखा देना है इसको। देखिए अब ड्रॉच से इसको सुखाना है, एक बार फिर से डाल देता हूँ। अब ड्रॉच से इसे सुखा देना है। अब फ्रेंड्स बिल्कुल ये साफ, बिल्कुल अच्छा हो गया कीबोर्ड। देखिए सब बटन्स काम करेंगे। एक मिनट में दिखाता हूँ आप। देखिए फ्रेंड्स, पूरा बटन काम कर रहा है। देखिए